जब भी हम काम करते हैं तो हमें ये छीनी हथौड़ी की ज़रूरत पड़ता है और हमें बार बार हाथों में लगने का डर रहता है। अब टेंशन खत्म, क्योंकि सारा काम ये मशीन करने वाला है। लेकिन दुकानदार ने साफ बोल दिया है कि भाई 2900 रुपये में आपको कोई वारंटी गारंटी नहीं मिलेगा। चलो ठीक है, इसका फीचर देखते हैं। इस वाले मोड पर सेट करने पर हम किसी भी तरह का झुर्री काट सकते हैं, हैमरिंग कर सकते हैं। अब इसको फिर से घुमा कर देखते हैं कि कैसा होता है। इसमें हम किसी भी दीवार को आर पार आसानी से छेद सकते हैं। इसका तीसरा मोड में नॉर्मल ड्रिल चलेगा, जिससे आप लोहा, मेटल या किसी भी तरह से स्क्रू टाइट कर सकते हैं। 4 बिट मिला है, जिसमें हमें 6 mm से लेके 8 mm, 10 mm, 12 mm। कंक्रीट में काम करने के लिए अलग से छीनी और सुम्बा दिया हुआ है, जिससे हम आसानी से कंक्रीट तोड़ सकते हैं।